Hey guys, welcome to my channel. You're watching Watch a Lot and this is my first video where I will teach you about the macroeconomics. So firstly हम start करते हैं macroeconomics की meaning से. Okay? So macroeconomics is that branch of economic science which studies economic issues at the aggregate level of whole economy. मैक्रोइकोनॉमिक्स वो ब्रांच होती है हमारी इकोनॉमिक साइंस की जहाँ पे हम लोग इकोनॉमी से रिलेटेड इश्यूज की पढ़ाई करते हैं एग्रीगेट लेवल पे, हमारी पूरी इकोनॉमी के एग्रीगेट लेवल पे. एग्रीगेट लेवल का मतलब होता है बहुत बड़े पैमाने पे या फिर हम लोग कह सकते हैं नेशनल लेवल पे, यानी कि बहुत बड़ा पैमाना नेशनल लेवल, हमारे नेशन के लेवल पे. ठीक है. प्रोफेसर बोल्डिंग ने मैक्रो इकोनॉमिक्स को डिफाइन करते हुए अपनी एक डेफिनेशन दी है जिसमें वो कहते हैं कि मैक्रो इकोनॉमिक्स जो होती है ना वो कभी भी किसी इंडिविजुअल क्वांटिटी से डील नहीं करती, वो एग्रीगेट क्वांटिटी से डील करती है. मैक्रो इकोनॉमिक्स कभी इंडिविजुअल इनकम से डील नहीं करती, वो नेशनल इनकम से डील करती है. मैक्रो इकोनॉमिक्स कभी किसी इंडिविजुअल आउटपुट से डील नहीं करती, वो नेशनल आउटपुट से डील करती है. ओके, सो यहाँ हमारा एक कॉन्सेप्ट हो जाता है क्लियर. नेक्स्ट आता है हमारा नेचर एंड स्कोप ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स. ओके, सो नेचर और स्कोप ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स में हमारा फर्स्ट पॉइंट आता है थ्योरी ऑफ इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट. ये जो थ्योरी है ये कीनीज ने दी है. दिस थ्योरी इज प्रोपाउंडेड बाय कीनीज. इस थ्योरी के अकॉर्डिंगली कीनीज कहना चाहते हैं कि अगर नेशनल लेवल पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हैं, अगर एग्रीगेट लेवल पे नेशनल लेवल पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हैं तो उसका कुछ ना कुछ इफेक्ट इंडिविजुअल पे भी जाएगा, इंडिविजुअल की इनकम पे जाता है. क्या होता है कि अगर नेशनल लेवल पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हैं तो इंडिविजुअल की इनकम भी उसी के साथ साथ बढ़ जाती है, और अगर नेशनल लेवल पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ कम होती है तो उसके इफेक्ट से इंडिविजुअल की इनकम कम हो जाती है. ओके, क्लियर हो गया. नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन. देखिए, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन का कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी है. अगर कभी भी किसी भी कमोडिटी की जर्नल प्राइस बढ़ती है, जर्नल प्राइस का क्या मतलब होता है? जर्नल प्राइस का मतलब होता है सामान्य मूल्य, उस कमोडिटी की नॉर्मल प्राइस, जर्नल प्राइस. ठीक है. सो अगर किसी भी कमोडिटी की जर्नल प्राइस, उसका सामान्य मूल्य बढ़ता है तो वो सिचुएशन इन्फ्लेशन कहलाती है, और अगर किसी भी कमोडिटी की जर्नल प्राइस कम हो जाती है तो वो डिफ्लेशन कहलाती है. लेकिन ये दोनों ही कंडीशंस हमारे इकोनॉमी के लिए बहुत हार्मफुल होती हैं. वाई? क्योंकि ये स्टेबिलिटी डेवलप नहीं करती. क्योंकि अगर किसी कमोडिटी की जर्नल प्राइस बढ़ जाती है, मतलब जितने प्राइस में, जितने रेट में वो प्रोडक्ट बेच रहा है, अगर उसकी कीमत उससे ज़्यादा हो जाती है तो उस कंडीशन में भी स्टेबिलिटी नहीं रह पाएगी, और अगर कम हो जाती है तो उस कंडीशन में भी स्टेबिलिटी नहीं रह पाएगी. तो दोनों ही कंडीशन हमारे इकोनॉमी के लिए हार्मफुल होती हैं. ओके, नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं. नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट. देखिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो बहुत ज़रूरी पॉइंट है क्योंकि माइक्रो इकोनॉमिक्स जो होता है वो बेस है इकोनॉमिक डेवलपमेंट का. वाई? जस्ट बिकॉज हम हमारे, जैसे कि हमने पहले पढ़ा हुआ है कि हमारे इकोनॉमी से रिलेटेड जितने भी इश्यूज होते हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं, उनकी स्टडी हम मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर ही करते हैं. तो अगर हम उनको सॉल्व ही नहीं कर पाएंगे सो हमारी इकोनॉमी प्रॉपरली रन नहीं कर पाएगी. सो इसलिए हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट का बेस होता है मैक्रो इकोनॉमिक्स. ओके, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं ट्रेड साइकिल. ट्रेड साइकिल के बारे में मैं आपको पॉइंट से हट के थोड़ा सा बताना चाहूँगी. ट्रेड साइकिल को हम लोग बिजनेस साइकिल और इकोनॉमिक साइकिल भी बोलते हैं. सबसे पहले मैं ट्रेड साइकिल का कॉन्सेप्ट क्लियर कर देती हूँ, क्योंकि जब तक क्या है ना, किसी भी टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता आप उसको ठीक से समझ नहीं सकते. तो देखिए, ट्रेड साइकिल का मतलब क्या होता है? ट्रेड साइकिल का मतलब होता है कि हमारी मार्केट इकोनॉमी में, हमारी बाजार की अर्थव्यवस्था में, हमारी मार्केट इकोनॉमी में विद इन 1 ईयर और कुछ महीनों के बाद जो भी प्रोडक्शन होता है, हम कोई भी कमोडिटी प्रोड्यूस करते हैं, उसको मार्केट में सेल आउट करते हैं, उससे हमें प्रॉफिट अर्निंग होती है, और उससे रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं, अगर उसके लिए मैं किसी एक वर्ड को कंसर्न करना चाहूँ तो उसको मैं कहूँगी ट्रेड साइकिल. वो सारी एक्टिविटीज़ हम ट्रेड साइकिल के अंदर करते हैं. अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट इसमें ये भी होता है कि ट्रेड साइकिल क्या होती है कि ट्रेड साइकिल का जब हम ग्राफ बनाते हैं
तो इसके अंदर अगर वो अपवर्ड स्विंग होता है, अगर वो अपवर्डली स्विंग होती है, अपवर्ड स्विंग कब होता है, जब ट्रेड साइकिल में हमें बहुत प्रॉफिट होता है ना, उस कमोडिटी की सेलिंग से अगर हमें प्रॉफिट हुआ तो हम उसको अपवर्ड स्विंग में शो करते हैं, और लॉस होता है तो डाउनवर्ड स्विंग में शो करते हैं। तो अगर प्रॉफिट होता है तो उससे हमारी नेशनल इनकम और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ये सारी चीज़ें बढ़ जाती हैं, ठीक है। सो अब रुक करते हैं वो पॉइंट्स का जिसको मैंने इस टॉपिक के अंदर डिफाइन किया है। देखिए, जो स्टडी होती है फ्लक्चुएशंस की हमारी इकोनॉमी में, उसको हम लोग सिर्फ और सिर्फ मैक्रो इकोनॉमिक्स की हेल्प से ही पढ़ सकते हैं। प्रोफेसर कीनीज के अकॉर्डिंग जो स्टडी होती है टोटल कंजप्शन की, टोटल इनकम की, टोटल प्रोडक्शन की, टोटल सेविंग्स की, एक्सेट्रा बहुत सारे टॉपिक्स की, इसकी हेल्प से, इन सब टॉपिक्स की हेल्प से जो रीजंस होते हैं ट्रेड साइकिल के फाउंड होने के, उसको हम लोग जान सकते हैं। और ट्रेड साइकिल में जो भी हमें डिमेरिट्स होते हैं, उसके वजह से जो भी हमारे इकोनॉमी को लॉस होता है, उसके लिए हम लोग प्रॉपर रेमेडियल मेजर्स को भी फाइंड आउट कर सकते हैं, हम उसको सजेस्ट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा इन्फ्लेशन ट्रेड। देखिए, द स्टडी ऑफ इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट आर कॉल्ड एज इन्फ्लेशन ट्रेड। ईजी मीनिंग है, सबसे ईजी मीनिंग है इन्फ्लेशन ट्रेड को समझने की, कि जो स्टडी होती है इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट की, उसको हम लोग बोलते हैं इन्फ्लेशन ट्रेड। इन्फ्लेशन ट्रेड, इन्फ्लेशन के बारे में हमने पहले भी पढ़ा हुआ है। इंक्रीज इन जर्नल प्राइस इज कॉल्ड इन्फ्लेशन। ओके, अगर किसी भी कमोडिटी की जर्नल प्राइस बढ़ जाती है तो वो सिचुएशन इन्फ्लेशन कहलाती है। इन्फ्लेशन ट्रेड में उस इन्फ्लेशन वर्ड की मीनिंग छुपी हुई है। कैसे? देखिए, इन्फ्लेशन ट्रेड एक बहुत ही ब्रॉड कॉन्सेप्ट है जिसमें कंसिडर किया हुआ है कि कई बार क्या होता है इन्फ्लेशन ट्रेड। देखिए, मैं आपको एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करती हूँ। इन्फ्लेशन ट्रेड एक्चुअल में क्या होता है, हमने तो इतना तो पढ़ लिया कि स्टडी होती है इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट की, उसको हम इन्फ्लेशन ट्रेड कहते हैं। एक्चुअल में कॉन्सेप्ट क्या होता है, देखो कई बार क्या होता है ना कि किसी भी कमोडिटी, कोई कंपनी है अपने कमोडिटी की प्राइस उसकी जर्नल प्राइस से बढ़ा देती है प्रॉफिट अर्न करने के लिए। तो होता क्या है, कई बार तो ऐसा होता है कि अगर हम अपना ही खुद का एग्जाम्पल लें तो कई बार हम सोचते हैं, मान लीजिए हम किसी हमारे कोई फेवरेट कमोडिटी है जिसका हम कंजप्शन कर रहे हैं और अचानक से उसकी प्राइस बढ़ जाती है। तो हम लोग सोचते हैं कि इसकी प्राइस बढ़ गई है और इसी प्राइस में दूसरी कंपनी हमें वही चीज़ दे रही है, तो हम सोचते हैं कि यार हम उस कमोडिटी को अवॉइड करते हैं, हम उसकी जगह वो वाली कमोडिटी लेते हैं जो हमें थोड़ी सस्ती पड़े। तो कई बार क्या होता है कि प्राइस बढ़ने से कमोडिटी की जो डिमांड होती है वो कम हो जाती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो कमोडिटी अपने आप में ही इतनी स्पेशल होती है, उसकी क्वालिटी और उसकी क्वांटिटी, उसमें कुछ कंटेंट्स, मतलब वो कमोडिटी कई बार क्या है ना इतनी अच्छी होती है कि भले ही उसकी प्राइस कितनी भी बढ़ जाए उसकी डिमांड कम नहीं होती। कई बार कमोडिटीज़ ऐसी भी होती हैं। सो उस कंडीशन में उसकी डिमांड में कोई कमी नहीं आती और इन्वेस्टर्स को बहुत प्रॉफिट होता है। सो ऐसे सिचुएशन कई बार इन्वेस्टर्स क्रिएट करते हैं रिस्क बियर करके प्रॉफिट अर्निंग के लिए। ये प्रोसेस इन्फ्लेशन ट्रेड कहलाती है। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट आता है हमारा मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है नेचर और स्कोप में मैक्रो इकोनॉमिक्स की, क्योंकि इसमें मैक्रो इकोनॉमिक की पॉलिसी का हमने मेन मोटिव बताया। क्या होता है, देखिए, macroeconomic policy is concerned with the operation of the economy as a whole। मैक्रो इकोनॉमिक जो पॉलिसी होती है उसके अंदर इकोनॉमी में होने वाली सारी एक्टिविटीज़ का ऑपरेटिंग, जो मैं कह सकती हूँ कि जितने भी फंक्शंस होते हैं ऑपरेट होते हैं वो इसी के अंदर होते हैं। मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी का मेन गोल होता है एक स्टेबल इकोनॉमिक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना जो कि हमारे लिए हेल्पफुल हो सके, बढ़ावा देने के लिए। बढ़ावा किसको देना है, एक सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ को, हमारी इकोनॉमी की एक सस्टेनेबल ग्रोथ हो उसको बढ़ावा देना इसका मेन मोटिव है, जो कि बेटर जॉब्स क्रिएशन में हेल्पफुल हो सके, वेल्थ को क्रिएट करने में हेल्पफुल हो सके और हमें एक इम्प्रूव्ड लिविंग स्टैंडर्ड देने के लिए हेल्पफुल हो सके। तो ये था मीनिंग मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी का। सो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।